Hello students, a very warm welcome for this particular video, and in this video we guys are going to cut out a strategy that how you can master math the toppers way. देखिए toppers का कोई special तरीका नहीं होता है. They never prepare something which you cannot do. It is just that they plan so methodically. वो अपनी strength जानते हैं, वो paper की strength जानते हैं, and then they plan accordingly. And once they decide that they will do this, then they do this. वो इधर उधर जा जाके 10 बार स्ट्रैटेजीज देखते नहीं है, फिर अपनी स्ट्रैटेजी हर रोज चेंज नहीं करते हैं. दैट इज व्हाट मेक्स देम टॉपर. टॉपर इज नॉट जस्ट बिकॉज दे हैव किसी बाबा ज्ञान हुआ है उन्हें, कोई बहुत अच्छा बाबा मिला है उन्हें. नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता. दे मेक अ स्ट्रैटेजी एंड दे जस्ट सिंपली फॉलो इट. बट येस, इट इज इक्वली इंपॉर्टेंट टू मेक अ गुड स्ट्रैटेजी सो यू डू नॉट फॉल इन ट्रैप ऑफ दैट स्ट्रैटेजी ऑन योर ओन ऑन द फाइनल डे. So what should be your strategy to master maths for IIT JEE? How to prepare so as to crack JEE Advanced as well? So in this video, I'm not just sticking to JEE Mains. We guys are going to talk about with the perspective that agar aapko pure IIT JEE nikalna, which is JEE Advanced. So JEE Advanced abhi bhi mei mein hai, kaafi samay hai. How then you should prepare for that such that aap JEE Mains bhi phodte hoye chale aur JEE Advanced bhi nikalte hoye chale. So how to complete the entire syllabus, which actually is very very huge because it's maths, it's really really huge. Jabki chapter count sabse zyada chemistry mein hota hai, but yes, you all know that count bada hone se syllabus bada nahi hota hai. Syllabus bada abhi bhi maths ka sabse zyada hai because you have to practice more number of questions per chapter in maths. So maine prioritize kara hai ki प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए, आपको कौन कौन सी यूनिट को क्या क्या फोकस करना चाहिए. पेन पेपर से नोट करेंगे आप सब लोग, और अब अगर अच्छी लगती है स्ट्रैटेजी तो प्लीज़ एक ही स्ट्रैटेजी को फिल आउट करके काम करना शुरू करेंगे. सो कैलकुलस इफ यू नोटिस इज वन सच टॉपिक विच इज 33% ऑफ योर पेपर. 33% ऑफ पेपर. सो पीपल हु आर नॉट गुड एट कैलकुलस, दे आर बाउंड टू fail at maths. They are bound to not do good at maths. So if 33% of your paper comprise of one particular unit, you cannot go in the exam by saying I am not good at that unit. That's foolishness. That is aap apne aap haar mante hue ja rahe hain us particular paper mein. So calculus, ab JEE Mains or JEE Advanced, yes, I know there is a lots and lots of difference in standard of JEE Mains and JEE Advanced, and हर chapter में बहुत difference है. तो सबसे पहले इसमें अगर आपको फिर भी कोई एक strategy बनानी है तो क्या है कि calculus में ये है differential calculus के topics. Please, please concentrate. So अगर मैं कहता हूँ 100 level था JEE Advanced का, तो आपको अभी भी JEE Mains के लिए भी कोशिश करनी चाहिए somewhere around 60-70 level पे prepare करने की. वो क्या लेवल होता है, दैट मीन्स एक्चुअली डूइंग ऑल द टॉपिक्स थिंग्स विच आर देयर इन द JEE Advanced सिलेबस. सो एनी गुड कैंडिडेट ऑफ JEE Mains इन फैक्ट विल बी डूइंग इट. देयर वुड बी सम टॉपिक्स विच विल स्टिल बी लेफ्ट, फॉर एग्जांपल इन फंक्शंस, कर्व स्केचिंग, राइट, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, वन ऑफ द मोस्ट चैलेंजिंग टॉपिक्स ऑफ मैथ्स, जो कि JEE Advanced पे भी बहुत टफ पूछा जाता है, JEE Mains पे भी. बट येस, यू शुड हैव अ साउंड नॉलेज ऑफ हाउ द क्वेश्चंस कम इन दीज काइंड ऑफ चैप्टर्स विद रिगार्ड टू GIF मॉडुलस, हमें सॉल्व करना आना चाहिए. तो कैलकुलस आपका इन शॉर्ट अच्छा प्रिपेयर होना चाहिए, मतलब इसमें कोई कमी नहीं रहनी चाहिए प्रिपरेशन में. तो अगर आपका टारगेट JEE Advanced है, दैट मीन्स JEE Mains के हिसाब से तो ये आपका कैलकुलस शुड बी लाइक, अगर 40 मार्क्स का कैलकुलस आता है या 45 मार्क्स का कैलकुलस आता है, तो मैं सारे के सारे 40 या 45 मार्क्स JEE Mains में तो लेके ही रहूँगा. That is what is meant by good level of preparation. Integral calculus की बात करते हैं. Again, this is something which you cannot miss, guys, cannot miss. और ये सारे ही important chapter, जैसे definite integration, अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर JEE Advanced level पे, ठीक है, काफ़ी difficult पूछे जा सकते हैं, बन सकते हैं, जबकि कमाल की बात है आते नहीं हैं उतने tough जितना हम practice करते हैं. So यहाँ पर जब आप practice करेंगे JEE Advanced की, तो आपको बहुत डिफिकल्टी वाले क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराए जाते हैं. इफ यू फील दैट नो सर आई माइट नॉट हैव दैट मच टाइम बिकॉज JEE Mains आल्सो हैव टू प्रिपेयर, आप उसको स्किप कर सकते हैं. तो अगर मैं एक एक कंपोनेंट देता हूं, तो यहां पर जो है ना, यहां पर हर चैप्टर में आपको आइडिया होना चाहिए कि मुझे कहां पर जाके अभी स्टॉप करना है. बिकॉज सी एट द एंड ऑफ द डे आई नो दैट पीपल हु आर गोइंग टू वॉच दिस वीडियो आर दोज स्टूडेंट्स हु वॉन्ट टू एक्चुअली क्रैक JEE Advanced, बट उनकी प्रिपरेशन JEE Mains लेवल की भी नहीं है.
मैं वो स्ट्रैटेजी नहीं बताना चाह रहा हूँ जो सिर्फ टॉप 500 स्टूडेंट्स जिनकी रैंक AIR 500 या 1000 के अंदर आने वाली है वो फॉलो करते हैं, बट वी हैव टू मेक अ प्रैक्टिकल शेड्यूल। तो प्रैक्टिकल शेड्यूल कहता है कि आप इन चैप्टर्स में भी, अब बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर मेरा इंडेफिनिट इंटीग्रेशन प्रिपेयर्ड नहीं है, ठीक है मान लेते हैं अच्छा नहीं है, पर एटलीस्ट यार ऐसा मत करिए कि वो बेसिक भी प्रिपेयर्ड नहीं है, बेसिक प्रिपेयर होना बहुत जरूरी है, बिकॉज दिस चैप्टर इज डायरेक्टली लिंक विद दिस चैप्टर, दिस चैप्टर इज डायरेक्टली लिंक विद दिस चैप्टर, सो ये करना एटलीस्ट इतना तो है। हाँ बहुत ज्यादा नहीं आता है चलेगा, पर बेसिक फॉर्मुलेस एंड बेसिक्स दे शुड बी ऑन डॉट, बिकॉज एरिया में जो इंडेफिनिट यूज होता है, जो डिफरेंशियल में इंडेफिनिट यूज होता है, वो बेसिक वाला यूज होता है, तो वो पता होना चाहिए। सो कैलकुलस शुड बी स्ट्रॉन्ग, मतलब अगर आपको कुछ फोकस करना है, अभी आपके पास टाइम है, आप क्लास 12 के स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप ड्रॉपर हैं, कैलकुलस आप नहीं बिगाड़ सकते हैं अपना, कैलकुलस हैज टू बी स्ट्रॉन्ग। नेक्स्ट व्हाट दे फोकस ऑन इज वेक्टर। वेक्टर एक ऐसा टॉपिक है जो हम हमेशा जनरली लास्ट में पढ़ते हैं, तो इसीलिए कई कई बार दिमाग में आता है किसी प्रेफरेंस कम है, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एंड नाउ द टॉपर स्ट्रेटेजी हियर इज बिकॉज वेक्टर जेई एडवांस में भी आना है, जेई मेंस में भी आना है, कमाल की बात बहुत ज्यादा टफ नहीं आता है सर। यस यू हर्ड इट राइट, बहुत ज्यादा टफ नहीं आता है। इवन अगर हम बात करें एलजेब्रा, ये वाला जो है वेक्टर एलजेब्रा टॉपिक, ये थोड़ा ऊपर नीचे होता है, यहां पर ये जेई एडवांस का लेवल अलग है, ठीक है ना, ये जेई एडवांस जो है यहां पर काफी अलग लेवल लेके जाता है आपका। बट ऑनेस्टली सेइंग अगेन, इसका बेसिक भी अगर आप करेंगे ना तो वो जेई एडवांस में आपको हेल्प करने वाला है। सो मेरा इंटेंशन आपको ये बताना है कि आप स्ट्रैटेजी ऐसे ही बनाएं कि आपका बेस रेडी है, लेट से द पेपर हैपन्स इन दी वेन एवर इट हैपन्स, जनवरी एंड फेब्रुअरी वेन एवर इट हैपन्स, आप उसके बाद अपना लेवल अप करते चल रहे हैं, इट इज नॉट दैट यू आर अगेन प्रिपेयरिंग फॉर सेम लेवल। सो इसीलिए ये बेसिक करना बहुत जरूरी है। वेक्टर 3D ये जैकपॉट चैप्टर है, जैकपॉट क्यों, क्योंकि ये हर जगह रिपीट होता है सेम लेवल पे, जेई एडवांस में भी और जेई मेन में भी। टॉपर्स एक्चुअली मेक श्योर कि यहां पर जितने भी कैटेगरी के क्वेश्चन बन सकते हैं, यहां पर टाइप्स बहुत सारी होती हैं, राइट, तो हैशटैग ऑल टाइप्स शुड बी कवर्ड, टाइप सारी कवर करनी है हम लोगों को, ठीक है, और वो जेई मेन्स के वक्त ही करनी है क्योंकि उससे ज्यादा कुछ एडवांस में होता नहीं है स्पेशल। कमिंग टू एलजेब्रा, एलजेब्रा को स्प्लिट करेंगे दो पार्ट में, पार्ट वन पार्ट टू। मेजरली मैंने कोशिश करी चाही थी कि यहां पर क्लास 12th के टॉपिक्स मैटर्स एंड डिटरमिनेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट विद रिगार्ड टू बोथ। अगेन यहां पर जेई एडवांस में अभी भी थोड़े डिफिकल्ट ज्यादा बनते हैं, बट ऐसा भी नहीं है कि बहुत ही ज्यादा अलग आपको पढ़ना पड़ता है जेई एडवांस के लिए, नहीं, आराम से एक दो दिन में आपका अगर बेसिक लेवल प्रिपेयर है जेई मेंस का, यू कैन इमीडिएटली स्टेप फॉरवर्ड फॉर जेई एडवांस। सो दैट इज व्हाई दिस इज इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इसमें ढंग की प्रिपरेशन करें। थोड़ा सा कोशिश क्या करेंगे इसमें, मान के चलो आपका अगर जेई मेंस स्टैंडर्ड था तो 15% अबव जेई मेंस प्रिपेयर करके चलोगे, ठीक है, दैट शुड बी द टारगेट। प्रोबेबिलिटी, वीक टॉपिक लगता है, आई एम रिकमेंडिंग कि भैया अभी पढ़ लो ढंग से, और यहां पीएनसी बेसिक, बेसिक क्यों, क्योंकि ये बेसिक यहां पर हेल्प करने वाला है, इसीलिए सिर्फ इतना कि जिससे आपके प्रोबेबिलिटी में प्रॉब्लम ना हो बिकॉज ऑफ परम्यूटेशन। हाँ कई टॉपिक्स ऐसे होंगे सर, डिस्ट्रीब्यूशन, डिवीजन, आइडेंटिकल आइटम्स आपके हमें वो नहीं आते, इंटीग्रल इक्वेशन मेथड हमें नहीं आता है, ठीक है, वो फिर भी आई बिलीव कराया जा सकता है आपको, हम जेई मेंस के बाद भी करा सकते हैं, बट अगर आपका बेसिक पीएनसी खराब है यार, इंटीग्रल इक्वेशन मेथड कैसे समझोगे इफ यू डू नॉट अंडरस्टैंड व्हाट इज बेसिक परम्यूटेशन एंड व्हाट इज बेसिक कॉम्बिनेशन, दैट्स द इशू। सीक्वेंस सीरीज, यहां पर आपको फिर से मेहनत करनी पड़ेगी, दो तीन टॉपिक्स क्या सारे ही टॉपिक्स कर डालो सिर्फ एचपी को छोड़ के, अदरवाइज एवरीथिंग यू कैन डू इवन फॉर जेई मेंस लेवल ऑल्सो फॉर सीक्वेंस सीरीज, बिकॉज सीक्वेंस सीरीज अगेन गोइंग टू हेल्प यू एवरीवेयर। सो एलजेब्रा पार्ट वन, दीज आर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। नाउ कमिंग टू एलजेब्रा पार्ट टू, इसमें आप डिसाइड कर सकते हो कि हर बंदा अपनी अलग अलग स्ट्रेटेजी लगाए। ये अभी के लिए क्या करोगे, ये चैप्टर्स को आप कंप्लीटली डिफरेंट डिफरेंट तरीके से तैयारी करोगे, जेई मेंस के लिए अलग से एंड आफ्टर जेई मेंस जेई एडवांस के लिए अलग से, बिकॉज इन दोनों का बिल्कुल अलग स्टैंडर्ड है इन चैप्टर्स का। सो अगर हम बात करें, देखो मैंने वापस से यहां पर परम्यूटेशन लिखा है, ये परम्यूटेशन फॉर जेई एडवांस इज क्वाइट डिफरेंट एज कंपेयर टू जेई मेंस, तो अभी जेई मेंस तक आप जेई मेंस लेवल की प्रिपरेशन करके छोड़ दो, जेई मेंस में जब हो जाएगा आफ्टरवर्ड वी विल गो फॉर जेई एडवांस, इस तरीके से सीक्वेंसिंग करनी है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, अगेन दो पार्ट्स में ब्रेक कर रहा हूं, इन दोनों को ढंग से कर लो, 15% अबव जेई मेंस अभी से कोशिश अगर करनी चाहते हो, क्योंकि सर्कल अगेन इट्स अ वेरी बिग टॉपिक, ठीक है, और उसे बहुत सारी चीजें जेई मेंस में नहीं इंक्लूडेड हैं, तो वो चीजें आप छोड़ सकते हो, बट कोशिश करो
ऑल फॉर्मूला शुड बी देयर. यह स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन में कोई भी एक ऐसा फॉर्मूला नहीं होगा विच यू विल नॉट फाइंड इन जेई एडवांस विच यू विल डू इन जेई मेंस. दैट मीन्स कंप्लीट फॉर्मूला लिस्ट जो जेई मेंस में होती है स्ट्रेट लाइन की, वही एडवांस में होती है. इट इज जस्ट दैट डिफिकल्टी ऑफ द क्वेश्चन इंक्रीजेस, राइट. ऑल फॉर्मूलाज कंप्लीटेड, बेसिक करके निकल जाओ जिससे एटलीस्ट जब हम वापस बैठे तो टाइम हो. ये तीन चैप्टर्स अगेन, जैसे हमने एलजेब्रा पार्ट टू के लिए ब्रेक करा था, पहले जेई मेंस के स्टैंडर्ड से प्रिपेयर करो, विच इज वेरी सिंपल एक्चुअली. ये सिर्फ बेसिक, बेसिक का भी बेसिक है. प्रॉब्लम यहां पर ये हमें समझ में नहीं आता, इट्स वेरी वेरी नेव एंड वेरी बेसिक. नाउ फॉर जेई एडवांस वी विल अगेन प्रिपेयर सेपरेटली, एंड दिस दीज थ्री टॉपिक्स विल टेक सम मोर टाइम टू प्रिपेयर आफ्टर जेई मेंस. सो फॉर एग्जाम्पल पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला अगर हमें प्रिपेयर करना है तो आपके पास जब 7 to 10 days होंगे इसमें आराम से ये चीज प्रिपेयर करिए. 7 to 10 days इज नॉट अ बिग डील इफ यू नोटिस. फॉर जेई एडवांस द पेपर इज मे एंड, 4th week of May, सो यू स्टिल हैव टाइम, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है. और लास्ट अगर हम बात करते हैं ट्रिगोनोमेट्री, अगेन आई वुड से इसको भी आप जेई मेंस और जेई एडवांस में अलग अलग स्प्लिट कर सकते हो. एंड मोस्ट प्रोमिनेंटली दीज आर फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर्स. सो जेई मेंस जो है यहां पर फॉर्मूला बेस्ड है बहुत ज्यादा. ये कहना देखा जाए 50% सही है, 50% गलत, बिकॉज जेई मेंस में भी इसके अच्छे क्वेश्चन आते हैं, इसके अच्छे क्वेश्चन आते हैं. इसकी प्रोबेबिलिटी कम होती है आने की, पर अगर फॉर्मूले पता हो तो इसके साथ सीक्वेंस सीरीज के साथ क्वेश्चन बनते हैं, वो आप प्रीवियस ईयर की प्रैक्टिस करके बना सकते हैं. बट अगेन फॉर जेई मेंस एंड जेई एडवांस अगेन दीज आर डिफरेंट लेवल्स. सो हम यहाँ पर जेई एडवांस की अलग से तैयारी कर सकते हैं. इस सेट को भी प्रिपेयर करने में बिलीव मी 7 to 10 days लगते हैं. सो टाइम की प्रॉब्लम नहीं है तुम लोगों को, तुम्हारे साथ प्लानिंग की प्रॉब्लम है. दैट इज व्हाट आई वांटेड टू हाईलाइट इन दिस पर्टिकुलर वीडियो. एंड कमिंग टू द स्पेशल चैप्टर्स व्हिच यू शुड डू फॉर जेई मेंस, रीजनिंग, स्टैटिस्टिक्स, सेट रिलेशन, हाइट एंड डिस्टेंस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सारे चैप्टर आराम से आप, अगर 5 days का टाइम होगा आपके पास, मैं 5 days क्यों बोल रहा हूँ कि सारा दिन मैथ्स नहीं करोगे ना, फिजिक्स केमिस्ट्री भी करना है. मैं हमेशा वही स्ट्रैटेजी बताता हूँ, राइट. सो इफ यू आर डूइंग फिजिक्स केमिस्ट्री ऑल्सो, देन इवन गिवन दैट सिनेरियो 5 days is more than sufficient to cover these JEE main specific topics. So now plan your strategy accordingly. Believe me guys, मैं highlight करता हूँ. मान लो JEE main से अगर हम planning करते हैं पहले, so JEE main मैं मान लेता हूँ चलो Jan end में भी होता है, and I might be wrong, we are not here to discuss this. Jan end में होता है तो आपका जो next paper है that is JEE advanced, जो आपकी नजर होगी जहाँ पर, which happens on May end, let's say. ठीक है, मे एंड, हो सकता है डिले भी हो जाए, वॉट एवर, वो तभी पॉसिबल है. इसमें एक आपको सिर्फ अभी ये जंप दिखती है, प्रॉब्लम है इस जंप में बीच में आ जाता है जेई मीन्स अप्रैल. अब ये प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है यहां पर, बिकॉज यू डू नॉट थिंक, एंड आइडियली यू शुड नॉट थिंक, बट द प्रॉब्लम इज यू कैन मेक दिस जंप ओनली व्हेन दिस इज नॉट इन बिटवीन. सो आपको एक्चुअल में ये एक टावर आ गया. So you are trying to jump from here. You can only jump when you are not here. आप यहाँ पर नहीं खड़े हैं, right? So trajectory, projectile motion आपका ऐसा होना चाहिए कि आपको ये barrier दिखे ना. ये barrier कब नहीं दिखेगा? When you are actually targeting at least 97th percentile and above. At least word use कर रहा हूँ, देखो मैं. तब आप confidently JEE advance के लिए prepare कर पाएंगे. That is what my target has always been. 97% लाना कोई डिफिकल्ट काम नहीं है, बहुत आसान काम होता है. जो मैंने स्ट्रेटेजी अभी आपके साथ शेयर करी, अगर आप चैप्टर्स को उसी हिसाब से काम करेंगे, यू कैन ईजिली मेक दैट हैपन. बट प्रोवाइडेड इफ यू स्टिक टू दैट स्ट्रेटेजी. आप सिर्फ स्ट्रेटेजी ना सुन के काम पे ध्यान देते हैं, ठीक है. चले मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ाई करिए, फॉर्मुलेट करिए कि आपको क्या करना है, कैसे करना है. और क्रक्स ऑफ द मैटर इज यू कैन नॉट गो बैड एट कैलकुलस. कैलकुलस इज समथिंग विच हैज टू बी मेड श्योर कि वो अच्छी हो, ठीक है. जाने से पहले क्या करना है, एक काम, यस, हैशटैग पेपर फोड़ना है. हम काम उसी तरीके से करते रहेंगे जिस तरीके से हम कर रहे हैं. क्यों? क्योंकि हमें पेपर फोड़ना है, अपना ड्रीम पूरा करना है. ड्रीम पूरा करने के साथ साथ अपने आप को प्रूव करना है हमें दैट वी गाइज आर केपेबल ऑफ डूइंग व्हाट वी थिंक वी आर. दुनिया नहीं बताएगी कि मेरी काबिलियत क्या है, दुनिया नहीं बताएगी, आपके स्कोर नहीं बताएंगे, आपके कोई रिश्तेदार आपकी लिमिट डिफाइन नहीं करेंगे. You are limitless. Let's unleash yourself. That is what is the target. God bless you all. See you in the next video.